नमस्कार दोस्तों, मैं योगाचार्य ब्रिजमोहन ठाकुर बोल रहा हूँ। आज मैं आपसे सर्दी जुकाम कफ कोल्ड को क्योर करने के लिए कौन कौन सी यौगिक क्रियाएं करनी चाहिए उस पर चर्चा करने जा रहा हूँ। जैसा कि आप जानते हैं, आयुर्वेद शास्त्र के अनुसार वात, पित्त और कफ हमारे शरीर में रोज बन रहा है। जब तक इन तीनों में संतुलन है हम स्वस्थ रहते हैं, और जैसे ही इन तीनों में संतुलन बिगड़ता है हम अस्वस्थ होने लगते हैं। सर्दी जुकाम के समय कफ की तासीर बढ़ जाती है और इस समय हम अस्वस्थ हो जाते हैं। अगर सर्दी जुकाम लंबे समय तक रह जाए तो यही आपको साइनोसाइटिस के रूप में बदल जाता है, और अगर समय रहते आपने साइनोसाइटिस का उपचार नहीं किया तो फिर धीरे धीरे ये ब्रोंकाइटिस और अस्थमा तक बन सकता है। इसीलिए सर्दी जुकाम को भी बहुत हल्के में नहीं लेना चाहिए। आप जानते हैं, इसके हर बीमारियों का कुछ न कुछ कारण होता है। सर्दी जुकाम या साइनस का जो मुख्य कारण है, एक तो प्रमुख कारण है एलर्जी। धूल से, धुआं से, पॉल्यूशन से, किसी से भी एलर्जी हो सकती है, या फिर बदलते मौसम के समय पोलन से भी कुछ लोगों की एलर्जी होती है, उसके कारण भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। दूसरा इसका मुख्य कारण है ठंडी चीजों का सेवन, फ्रिज का पानी, कोल्ड ड्रिंक्स, आइसक्रीम, ऐसी चीजों का सेवन करने से भी कई बार सर्दी जुकाम तुरंत हो जाता है और जो प्रॉब्लम क्रिएट करता है। इसके निवारण के लिए जो यौगिक उपचार हम आपको बताने जा रहे हैं, उसके अभ्यास से पूर्व कुछ सावधानियां बरतना बहुत जरूरी है आपके लिए। जिन लोगों को एलर्जी है धूल से, धुआं से, पॉल्यूशन से, तो पहली चीज है कि आपको एलर्जी से बचने का उपाय करना चाहिए। दूसरा, इस समय में कभी भी आप फ्रिज का पानी हाथ से ना लगाएं, कोल्ड ड्रिंक्स नहीं पिएंगे, आइसक्रीम नहीं खाएंगे आप, केला, बासी दही, भिंडी या फिर अरबी जो ज्यादा से ज्यादा म्यूकस बनाता है, ऐसी चीजों से आपको परहेज करना है। बदले में रात को सोते समय दोनों नोस्ट्रल में आप शुद्ध सरसों का तेल मिले या शुद्ध गाय का, देसी गाय का घी मिले, तो 3-3, 4-4 बूंद दोनों नोस्ट्रल में डालें और ऊपर की ओर खींचें। ऐसा करने से क्या होता है कि सांस नली के अंदर जो म्यूकस चिपका हुआ है वो रिमूव हो जाता है, खुल के सांस आने लगती है। तो पहले सप्ताह आप दोनों नोस्ट्रल में रोज रात को सोते समय तेल या घी डालें, और दूसरे सप्ताह में आप एक दिन छोड़कर डालें। इसके अलावा कभी कभी आप रात को स्टीम लें, जो कि पूरे नॉस्ट्रल पैसेज को खोल देता है और अच्छी सांस आएगी। सर्दी जुकाम के समय ऐसा देखा गया है कि नाक बंद होने के कारण या साइनस में नाक बंद होने के कारण लोग मुंह से सांस लेते हैं, और मुंह से सांस लेने के कारण ठंडी ठंडी हवा और लंग्स में पहुंचती है तो और ज्यादा बढ़ जाता है। तो माउथ ब्रीदिंग इस समय ना हो, इसके लिए जरूरी है कि आपका नोस्ट्रल पैसेज खुल जाए। आइए अब कौन कौन सी क्रियाएं करेंगे उस पर हम आपको ध्यान देते हैं। दोस्तों, सर्दी जुकाम और साइनस को ठीक करने के लिए सबसे पहली यौगिक क्रिया है स्टैंडिंग कपालभाति। दोनों हाथ पीछे कमर पे रख लें, एक हाथ से दूसरे हाथ की कलाई को पकड़ लें, ऐसे मुट्ठी बंद कर लें। अब आप आगे झुक जाए 60 डिग्री के एंगल में और तीव्र वेग से सांस को बाहर छोड़ें। 4 एंगल में छोड़ना है, सिर को ऊपर, नीचे, राइट, लेफ्ट, और ऐसा 10 राउंड करना है आपको। आप देखिए, राउंड इसका अभ्यास करना है आपको। और फिर इसके बाद एक नॉस्ट्रल को बंद कर लें, एक हाथ की पहली उंगली से इस नासारंध्र को बंद करें, और फिर एक नॉस्ट्रल से इसी तीव्र वेग के साथ सांस को बाहर, ऊपर, नीचे, राइट, लेफ्ट छोड़ें। उसका भी अभ्यास 10 राउंड करें।
ऐसा 10 राउंड करें। फिर इस हाथ की पहली उंगली से इस नॉस्ट्रल को बंद करें और फिर इस नॉस्ट्रल से 10 राउंड अप डाउन राइट लेफ्ट जोर से सांस को फेंकें। इसका 10 राउंड अभ्यास करें। जिनको भी साइनस है या सर्दी जुकाम है, आप अगर इस तरह का अभ्यास करेंगे तो बार बार म्यूकस नाक से बाहर आएगा। आप तौलिया रखें, टिश्यू रखें, रुमाल रखें और जितना आ रहा है निकलने दीजिए। आप देखेंगे पहले हफ्ते के 3-4 दिन खूब अच्छी तरह से बाहर निकलेगा और 3-4 दिन के बाद धीरे धीरे ये म्यूकस का निकलना कम हो जाएगा। तो ये पहली क्रिया रोज अभ्यास करना है। अगर आपका सर्दी जुकाम ठीक भी हो जाए, ये 2 मिनट का अभ्यास रोज करेंगे, कभी कोल्ड कफ होगा ही नहीं। अब हम दूसरी क्रिया करेंगे, वक्षासन शक्ति विकासक की क्रिया। इस क्रिया के अभ्यास से आपकी लंग्स की कैपेसिटी बढ़ जाएगी, आपका इम्यून सिस्टम बढ़ जाएगा, ताकि किसी एलर्जी की कंडीशन में भी आपका कैच कोल्ड जल्दी नहीं हो पाएगा। सबसे पहले दोनों हाथ सामने रखिए और एक लंबी सांस भरते हुए हाथ को ऊपर खींचें, सिर को पीछे ले जाएं, 5 सेकंड तक सांस को रोक लीजिए। उतनी देर आप खींच के रखेंगे हाथ को। पांच बार इसका अभ्यास करें। जितनी बार आप ऊपर जा रहे हैं, आपकी ये कोशिश होनी चाहिए कि हर बार पहले से थोड़ा ज्यादा सांस भरें। आपकी लंग्स की क्षमता 3 लीटर ऑक्सीजन भरने की है, तो आपकी कोशिश होनी चाहिए कि उतना ज्यादा हवा भरें। पांच बार इसका अभ्यास करें। पहले सप्ताह 5 बार करें, इसके बाद दूसरे सप्ताह इसको 7 बार करें और तीसरे सप्ताह से 10-10 बार इसका अभ्यास कर सकते हैं आप। इसी की दूसरी क्रिया, दोनों हाथ सामने ले आए कंधे की सीध में। अब यहां भी सांस भरते हुए हाथ को पीछे ले जाएं, सिर को पीछे करें ताकि लंग्स और स्ट्रेचिंग हो, और रुकना है 5 सेकेंड। 5 बार करेंगे आप। पांच बार इसका अभ्यास किया। दूसरे सप्ताह इसको धीरे धीरे बढ़ाते जाए और 10 तक ले जाए। तीसरे सप्ताह से इसका 10 बार अभ्यास करें। ये 2 क्रिया आपके लंग्स की कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए हमारे योग में बेस्ट एक्सरसाइज है। अब आइए हम बैठ के 3-4 क्रियाओं का अभ्यास करेंगे। आप जिस किसी भी आसन में सुखपूर्वक बैठ सकते हैं। पद्मासन लगा लें, सुखासन लगा लें, वज्रासन लगा लें, पेट सीधा रखें। पहली क्रिया है कपालभाति। सांस एक ही रिदम में आप बार बार छोड़ें, और जैसे सांस छोड़ते हैं ठीक उसी समय आपके पेट पर एक झटका लगता है और पेट अंदर की ओर जा रहा है। आप ऐसा समझें कि पेट दब रहा है तो सांस बाहर निकल रही है। कोल्ड कफ के समय या साइनस के समय सांस छोड़ना थोड़ा भारी पड़ता है। आप इस समय कम कम सांस छोड़ें। 10 से 15, 20, 25 बार छोड़ें, विश्राम लें, फिर 25 बार करें, फिर से विश्राम लें, फिर 25 करें, फिर से विश्राम लें। ऐसा आप 4 बार करेंगे तो 100 हो जाएगा पूरा आपका। जब भी सांस छोड़ें, ये ध्यान रखें कि पहले पेट अंदर जा रहा है, फिर सांस बाहर निकल रहा है, और ज्यादा से ज्यादा क्वांटिटी में सांस निकल रही है।
अगर इस समय म्यूकस आए आप उसको साफ करते चले जाएं। कपालभाति की क्रिया से पूरे सांस नली में जो जमा हुआ चिपका हुआ म्यूकस है जो इस एरिया में है, धीरे धीरे वो अपना म्यूकस रिमूव होने लगता है और ये सब के सब खाली हो जाते हैं और आप पूरी तरह से महसूस करते हैं कि हल्का हो गया, अच्छी सांस आ रही है। कपालभाति जरूर करना है आपको। आप दूसरी क्रिया करना है वाम भस्त्रिका। इसके लिए दाहिने हाथ के अंगूठे से बाकी की अंगुलियां बंद कर लें, दाहिने हाथ के अंगूठे से दाहिने नॉस्ट्रिल को बंद कर दें और बाएं नासारंध्र से तीव्र वेग से 20 से 25 बार आप छोड़ेंगे भरेंगे, छोड़ेंगे भरेंगे, तीव्र वेग से। आप देखिए, हमने 15 बार आपको दिखाया। इस क्रिया का अभ्यास 20 से 25 बार आप करें। फिर आप बाएं हाथ के अंगूठे से बाएं नॉस्ट्रिल को बंद कर लें और फिर दाहिने नासारंध्र से तीव्र वेग से सांस को जोर से छोड़ें, भरें। हो सकता है कुछ लोगों को सांस छोड़ते समय थोड़ी देर के लगे कान बंद हो रहा है, आप कंफ्यूज ना हो, कान खुल जाएगा बाद में। इस क्रिया को आप करते रहें। इस क्रिया को 20 से 25 बार करें। इसको कहते हैं वाम भस्त्रिका, दक्षिण भस्त्रिका। आप जानते हैं बायां नासारंध्र जिसको लेफ्ट नॉस्ट्रिल, हमारे योग शास्त्र में इसको चंद्र स्वर कहा गया है, इरा। जो दाहिना स्वर है इसको सूर्य स्वर कहा गया है, पिंगला। बाएं स्वर से हमें कूलिंग, शरीर में कूलिंग मिलता है और दाहिने स्वर से, सूर्य स्वर से हमारे शरीर को हीटिंग सिस्टम यानी गर्मी मिलती है। अगर कई लोगों का सिर्फ बायां ही चले, कोल्ड कफ के समय ऐसा देखा गया है कि दाहिना स्वर बंद रहता है, बाएं से ही ज्यादा सांस चलती है, तो और ज्यादा कोल्ड कफ बढ़ता चला जाएगा। और अगर सिर्फ बायां स्वर ही आपका चलता रहे, लंबे समय तक चले, तो आप देखेंगे सर्दी जुकाम साइनस तो होगा ही, धीरे धीरे आपका ब्लड प्रेशर लो हो जाएगा, डिप्रेशन में आ जाएंगे, इस तरह की चीजें। अगर दाहिना ही चले आपका और बायां बंद हो जाए तो इसका परिणाम होगा एसिडिटी, हाई ब्लड प्रेशर, हाइपरटेंशन और जल्दी जल्दी गुस्सा आना, इस तरह के सिम्टम्स आ सकते हैं आपको। तो हम इन क्रियाओं के द्वारा दोनों को बैलेंस करते हैं। अब हम अगली क्रिया करेंगे भस्त्रिका प्राणायाम। आप ध्यान रखें, इसमें हम तीव्र वेग से दाहिने से सांस भरेंगे, बाएं से छोड़ेंगे, बाएं से भरेंगे, दाहिने से छोड़ेंगे, तो एक राउंड हुआ। और ऐसा हम 10 राउंड करेंगे। फिर राइट से लिया, लेफ्ट से छोड़ा, लेफ्ट से लिया, राइट से छोड़ा। ऐसा 10 बार करने के बाद फिर 10वीं बार में हम राइट से सांस भरेंगे, धीरे से रोकेंगे और रोकने के बाद लेफ्ट से छोड़ेंगे, तब ये भस्त्रिका का एक राउंड पूरा हुआ। आप देखिए कैसे करेंगे। दाहिने हाथ अंगुलियों का मुद्रा बनाए अंगूठे का। अब आप बाएं को पहले बंद करें और दाहिने से जोर से सांस भरें, बाएं से फेंके, बाएं से भरें, दाहिने से छोड़ें। दस बार हमने छोड़ा। अब यहीं से हम सांस भरेंगे दाहिने से, बड़े धीरे धीरे। फिर यहां से सांस को छोड़ेंगे, तो एक राउंड हुआ। जैसे ही यहां से सांस बाहर निकालेंगे फिर इसको बंद कर लिया और फिर यहीं से जोर से भरिए। फिर यहीं से भरिए धीरे से। पूरी सांस भरने के बाद रोक ले। फिर बाएं से सांस को बाहर निकालें।
जब पूरी सांस बाहर निकल जाए, वायु को बंद करें, तो ये हमारा 2 राउंड पूरा हुआ। फिर तीसरे राउंड में फिर यहीं से भरे। भरने के बाद रोक लें, फिर यहां से सांस को बाहर छोड़ दें। 3 राउंड पूरा हुआ। इसी को आपको 10 राउंड करना है। ये भस्त्रिका प्राणायाम की क्रिया हमारे शरीर के अंदर बहुत ज्यादा हीट प्रोड्यूस करती है। हमने बताया आपको कि सर्दी जुकाम या कोल्ड कफ ठंडी तासीर की बीमारी है। इस समय में हमें गर्म प्राणायाम करना चाहिए। भस्त्रिका प्राणायाम आपके शरीर की टेम्परेचर को बढ़ा देता है। ये गर्म प्राणायाम कहा गया है। सर्दी जुकाम और साइनस को ठीक करने के लिए सबसे उत्तम प्राणायाम में से ये है। आप इसका रोज अभ्यास करें। दोस्तों, इन क्रियाओं के अलावा एक और क्रिया हम आपसे गुजारिश करेंगे। योग शास्त्र में एक क्रिया कहा गया है मुख धौती की क्रिया। मुख धौती का मतलब होता है मुंह की सफाई, गले की सफाई। जब सुबह आप ब्रश करते हैं, ब्रश करने के बाद टंग क्लीन करते हैं, टंग क्लीन करने के बाद अपने जीभ को बाहर निकालें और 3 अंगुली गले के अंदर ले जाएं, ऐसे चलाते हुए। जहां उबूला लटक रही है वहां तक जाएंगी। और उस समय जो कुछ भी कफ आ रहा है आप बाहर फेंकें आप उसको। फिर अंगूठे से ऊपर तालु मूल तक ले जाएं। जहां तक वो उबूला लटक रहा है उसको टच करें। कई बार इस एरिया में जो म्यूकस चिपका रहता है, ऐसा करने से सब निकल जाता है। फिर थोड़ा पानी से गार्गल करें, आपका पूरा गला खुल जाएगा। हमने अनेकों लोगों पे इसका प्रयोग करके देखा, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। अगर आपने रोज मुख धौती का अभ्यास करना शुरू कर दिया, यकीन मानिए हफ्ते 10 दिन के बाद आप महसूस करेंगे कि ये सारा खुल गया। कई लोगों को बार बार ऊपर से नीचे तक जैसे म्यूकस बूंद बूंद गिर रहा है, ऐसा फीलिंग होता है। इन क्रियाओं को करने से वो खत्म हो जाएगा। रात को सोने से पहले जरूर ब्रश करें, टंग क्लीन करें। ऐसा करने से क्या होगा कि सांस नली खुल जाएगी, गला खुल के सांस अच्छी आएगी। रात को फिर नाक से सांस ले पाएंगे। मुंह से सांस लेने की जो गलत आदतें हैं वो बंद हो जाएगी। तो रात को भी ब्रश करें और सुबह ब्रश करें। रात का ब्रश प्रॉपर्ली हो और सुबह आप लाइट ब्रश करें, लेकिन ब्रश के बाद ये मुख धौती का अभ्यास जरूर करें। दोस्तों, हमने जिन क्रियाओं का अभ्यास बताया, अगर आप इसका रोज अभ्यास करेंगे, आप देखेंगे 1 महीने के अंदर आपका सर्दी जुकाम कोल्ड कफ साइनस सब ठीक हो जाएगा। धन्यवाद, नमस्कार।